So let us now start with just chemistry. Can you see this H is written here? Why it is written? Because in all these years, I've always started my plus one class by asking the new students in every batch, what is the symbol of hydrogen? Although it sounds very easy to everyone, but this is the beginning. It starts from there. Hydrogen, as you all know, is the atomic number one of the periodic table of elements. So I always like to start from that basic. But now, this time, physically, I'm not taking a class in the classroom. This is the online thing. So there are a few things which I find a little different. That is why I wanted to make one orientation video about it. Otherwise, I would never discuss these things in one day, in one lecture in the class, because gradually when the students are coming every day, day after day, they're talking to me in different ways. And it is automatic that all these things get communicated throughout. But now there is a need. मुझे जरूरत महसूस हुई आप लोगों से क्लास शुरू करने से पहले एक बात करने की, इसलिए मैं ये वीडियो लेके आया हूँ. एंड आई नो आई मस्ट एक्नॉलेज दैट यू आर लिसनिंग. नाउ डोंट आस्क मी हाउ डू आई नो दैट यू आर लिसनिंग, बिकॉज राइट नाउ एज आई स्पीक आई कैन फील दैट ऑल माई स्टूडेंट्स आर लिसनिंग. नाउ दिस इज वट ए टीचर मस्ट नो दैट द स्टूडेंट्स आर लिसनिंग. Now a few little but very vital things as I have written here before we start, and more precisely this is the start, you know, before directly starting to ask you questions or you know, telling you astonishing facts about the chemistry or some interesting things to keep the things going. Abhi bahut kuch hai jiske bare mein baat karenge. And moreover, I am speaking here. You can also speak. Now ask me how. See, there is a lot of technology. आप मेरे से WhatsApp पे communicate कर सकते हैं, क्यों नहीं? आप मेरे से phone पे बात कर सकते हैं कभी भी, क्यों नहीं? आप इस video के comment section में आके मेरे से communicate कर सकते हैं, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा. Now सबसे पहली बात जो मैं discuss करना चाहता हूँ, the video lectures are not only about content uploading. Everyone who is studying chemistry with me must be aware of the fact that for me, the video lectures are not about the content uploading. There is a lot of content everywhere. It's no point that I'm clicking pictures or you know, compiling things and uploading, and it means that I am teaching you. No, no. Our goals are more precise and targeted. You should understand from within. This is not content uploading is not my goal, and receiving that content is not your goal. From internet or from books or from any other sources, you can have a lot of content, but we are going for a particular direction of thing. And let us continue our talk about resources. अब resources में क्या आता? Resources में किताबें आती हैं, resources में notes आते हैं, resources में इंटरनेट के यूट्यूब के वीडियोस आते हैं, रिसोर्सेज में और इंटरनेट के जो सब्जेक्ट से रिलेटेड जो सोर्सेज रहते हैं वो सब आते हैं. तो बहुत कुछ होता है. वो जो बहुत कुछ होता है उसे क्या बोलते हैं? इंफॉर्मेशन. वी हैव वेरी इजी सॉफ्ट एक्सेस टू इंफॉर्मेशन, और जो उसमें से हम प्राप्त करते हैं और जो हर समय हमारे साथ रहता है उसे क्या कहते हैं? नॉलेज. Now there is a difference between the information and between the knowledge. Before we actually start teaching and learning, I want all my students to be aware of the fact that there is a difference between information and knowledge, and it is almost the same as the difference between I can do it and I have done it. Both are important. You can do it and you have done it. Both are with you only. Similarly, information is equally important, knowledge is equally important, but what we are looking for, what we can extract out of it, depends
a lot upon relevance, a lot upon how much we are putting our effort into it, and then it becomes a knowledge which will start traveling along with us anywhere we go, anytime we go. So there is a small thing. Then when somebody is asking me, name the best book, sir, कौन सी book अच्छी है वो बताइए, तो मेरा simple सा जवाब रहता है कि जो आप पढ़ लेंगे पूरी वही अच्छी है. The one that you are going to study, remember, is the best book. अब जैसे chemistry की एक किताब ले ली, satisfaction नहीं हुई, दो और मंगा ली, कहीं और से notes इकट्ठे कर लिए, फिर internet पे पढ़ना शुरू हो गया, this doesn't go anywhere in the right direction. ठीक है, वो हर एक book में more or less एक जैसा ही दिया रहता है, क्योंकि सब्जेक्ट तो सेम ही है. तो इसलिए कभी भी इस बात से घबराए नहीं कि आपके पास अच्छी किताब नहीं है, आपके पास ज़्यादा किताबें नहीं हैं, आप खुद बहुत अच्छे हैं, आप खुद बहुत ज़्यादा हैं. इसमें विश्वास रखेंगे तो सही होगा. अब देखते हैं कैसे. पहला टारगेट, गेटिंग द राइट आंसर. अब ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी हो सकता है और तो कैलकुलेशन वाला दूसरे टाइप का भी हो सकता है, ठीक है ना. तो एक टीचर ने क्लास में क्वेश्चन दिया बच्चों को सॉल्व करने के लिए, एंड एवरीबॉडी इज गेटिंग द राइट आंसर, और मोस्ट ऑफ देम आर गेटिंग द राइट आंसर. आफ्टर सम टाइम, 5 मिनट्स मोर, मोर नंबर ऑफ पीपल आर गेटिंग द राइट आंसर. देन अ फ्यू पीपल कुडंट डू इट. आफ्टर गोइंग होम दे आर गेटिंग द राइट आंसर. सो मोर और लेस व्हेन अ टॉपिक इज एक्सप्लेन्ड एंड इट इज अंडरस्टूड एट द अदर एंड, everybody, for everybody it is possible to get the right answer. But it gives more importance to or more space to the thing that getting the right answer within a time limit. Now in the world of so much of so many of subjects and so much of types of exams that are going on and different types of evaluation procedures, getting the right answer within a time limit is important. But is that sufficient? No, there is a thing which is higher. Getting the right answer within a time limit at the moment when it is asked, it is the only thing which is useful. Agar aapne koi chapter, koi topic 10 baar, 12 baar, 15 baar kiya hai, baar baar usko revise kiya hai, bahut baar uske test de diye hain, lekin fir bhi फाइनल एग्जाम में आपका उसके रिलेटेड एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चंस गलत हो गए हैं, तब क्या करेंगे. दैट इज वाई शुरू से ही लर्निंग उस डायरेक्शन की तरफ होनी चाहिए. तभी मैंने कहा ना, आपको याद है क्या बोला मैंने पीछे, कंटेंट अपलोडिंग इज नॉट एवरीथिंग, इट इज एवरीथिंग हाउ मच माई स्टूडेंट गेन्स एंड रिटेन्स एंड स्टेज इन द ऑप्टिमम राइट डायरेक्शन. सो getting the right answer within a time limit and at that moment when it is asked. जैसे कई बार क्लास में मैं पूछता हूँ तो किसी ने कोई आंसर दिया नहीं दिया, चलो वैसे वो मैटर नहीं करता है, सारे बच्चे अच्छे होते हैं. तो बाद में कई बार कोई स्टूडेंट मुझे व्हाट्सएप करते हैं या बात क्लास के बाद आके बात करेंगे कि सर वो ना एक्चुअल में मुझे आता था पर वो उस समय पता नहीं कैसे भूल गया. सो इफ टुगेदर वी वर्क इन ए पर्टिकुलर डायरेक्शन वी कैन अवॉइड दैट, है ना. ये तो ठीक हो सकता है और बड़े अच्छे तरीके से हो सकता है. आप ये बातें याद रखेंगे, गेटिंग द राइट आंसर, देन गेटिंग द राइट आंसर विद इन ए टाइम लिमिट एंड गेटिंग द राइट आंसर विद इन ए टाइम लिमिट एट द मोमेंट व्हेन इट इज एक्चुअली आस्क्ड, बिकॉज दैट इज व्हेन वी नीड इट द मोस्ट. आगे चलते हैं. तो इसी के लिए एक बार ये क्लास में पढ़ाते पढ़ाते ये बात बच्चों के साथ ही ऐसे ये लाइन बनी थी कि सॉल्व ऐसे करो कि रैंक आए, ना कि सिर्फ आंसर आए. क्योंकि आंसर तो सिर्फ उस दिन आया आपका क्लास में, और जब भी कभी दोबारा जिंदगी में वो क्वेश्चन या वो न्यूमेरिकल आपसे पूछा जाए, एग्जाम में हो जैसे भी हो, तब भी आपका आंसर उसका आना चाहिए. ऐसा पक्का काम आपकी एजुकेशन में होना चाहिए. तो इसे कहा जाता है सॉल्व ऐसे करो कि रैंक आए, ना कि सिर्फ आंसर आए. याद रखेंगे. अब देखो एक और बात में जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ आज, हाउ चैप्टर्स एंड टॉपिक्स आर इंटरलिंक, इट्स ए वेरी डायनामिक थिंग. कि जैसे पहला चैप्टर आया, दूसरा आ रहा है एग्जाम में, तीसरा आ रहा है, उनको वैसे पढ़ लिया, तो पढ़ने के भी बहुत सारे तरीके हैं. ये समझने के बहुत सारे तरीके हैं कि पढ़ने के बहुत सारे तरीके हैं. देखो एग्जाम्पल लाया हूँ,
केमिस्ट्री में सबसे पहले एक चैप्टर आता है मोल कंसेप्ट। आप सभी को पता है, थोड़ा बहुत आपने पहले टेंथ में किया होगा, कई लोगों ने ज़्यादा किया होगा, कई लोगों ने इतना ज़्यादा नहीं किया होगा, लेकिन अभी इलेवंथ में तो बहुत करेंगे। अब अगर तो आपने मोल कंसेप्ट इलेवंथ क्लास में बहुत कम किया तो गलत बात हो गई, बहुत जल्दी जल्दी कर लिया तो भी गलत बात हो गई, क्योंकि इन दोनों ही तरीके से कुछ ना कुछ कमी रह जाएगी। सो वी कैन नॉट डू इट इन ए बिलिटल्ड मैनर एंड वी कैन नॉट डू इट इन ए रशिंग मैनर, दोनों से गलत हो जाएगा। पूछो क्यों? क्योंकि ये जो चैप्टर है पूरी केमिस्ट्री का बहुत ज़्यादा बेस है, फंडामेंटल है, जो आगे जाके बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ इंटरलिंक्ड होता है। अगर इसमें कोई कमी रह गई तो वो वाले चैप्टर्स में दिक्कत आ जाएगी। तो फिर जब बाद में बच्चे 3 महीने 4 महीने बाद कहते हैं कि सर मोल कंसेप्ट रिवाइज कैसे करूं, मुझे इस चैप्टर में प्रॉब्लम आ रही है, तब क्या करें? पीछे नहीं जाया जा सकता, ठीक है ना। लेकिन अभी जब कर रहे हैं आगे की तरफ जाते हुए तो अच्छे से किया जा सकता है। इसीलिए फॉर एग्जांपल, अब मैं थोड़ा एविडेंस के साथ, ये जो चैप्टर्स मैंने लिखे हैं टॉपिक्स, ये सारे प्लस वन से रिलेटेड टॉपिक हैं, प्लस टू के तो अभी बात ही छोड़ो आप। तो मोल कंसेप्ट का जो एप्लीकेशन है, केमिकल इक्विलिब्रियम चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें आएगा। आयनिक इक्विलिब्रियम चैप्टर में आएगा, इससे खतरनाक चैप्टर है। रेडॉक्स रिएक्शन में मोल्स निकालने की जरूरत पड़ती है। एटॉमिक स्ट्रक्चर का कुछ पोर्शन है जिसमें मोल से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं। स्टोइकोमेट्री तो वैसे ही मोल कंसेप्ट का एक्सटेंशन है। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस मोल्स के बिना होएगा ही नहीं। थर्मोडायनेमिक्स में कुछ पार्ट में मोल्स की एप्लीकेशन आती है। तो ये सारे चैप्टर वीक रह जाएंगे अगर मोल कंसेप्ट किसी तरह से वीक रह गए। तो इसीलिए फटाफट, या वो क्या कहते हैं क्लास में ना, टकाटक मोल्स निकालने की बजाय उसको समझना है और अच्छी तरह से उसको महसूस करना है कि ये कैसे। और ये सिर्फ मोल कंसेप्ट की बात नहीं है, ये ना सोचें कि ये पहला चैप्टर का अगर स्टार्ट होगा तो इसलिए मैं ये बात कर रहा हूँ। ये एक परमानेंट बात है जो किसी भी बेसिक चीज़ के लिए अप्लाई हम करेंगे। अब एक और मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ अबाउट रेलिवेंस एंड सीक्वेंस। रेलिवेंस मीन्स क्या सही है और ज़रूरी है और इम्पॉर्टेंट है, और सीक्वेंस मीन्स किस ऑर्डर में चीज़ों को करना चाहिए। जैसे देखो, ये तो थोड़ा सा एब्स्ट्रैक्ट से वर्ड हो गए, ठीक है ना। तो हम एग्जांपल से बात करते हैं। देखो, सिंपल क्वेश्चन है, व्हाट हैपन्स व्हेन हाइड्रोजन सल्फाइड गैस इज पास थ्रू कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन। सिंपल थ्योरी का क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन ये थोड़ा कैलकुलेशन वाला लाया हूँ, व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन बाय मास इन सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब ये दोनों ही बहुत बेसिक क्वेश्चन है, किसी को ये बहुत आसान लग सकते हैं, इतने आसान कि कई लोग तो इनको छोड़ ही देते हैं कि शायद ये क्वेश्चन है ही नहीं। अब इसके बाद देखने एरो की डायरेक्शन, वो नेक्स्ट टाइप की चीज आती है, हाउ मेनी एटम्स ऑफ ऑक्सीजन आर देयर इन हाफ किलोग्राम ऑफ पोटाशियम डाइक्रोमेट। अब ये क्वेश्चन इससे थोड़ा सा ज़्यादा है। पोटाशियम डाइक्रोमेट का फॉर्मूला बताना चाहिए, वहाँ सोडियम हाइड्रोक्साइड का दिया है, हाफ किलोग्राम में मोल्स निकालने, एटम्स निकालने, और सिर्फ ऑक्सीजन के लिए 3-4 स्टेप लगेंगे इसको करने के लिए। तो स्टेप बाय स्टेप आया जाएगा सीक्वेंस, इस क्वेश्चन से इस क्वेश्चन की तरफ, इस क्वेश्चन से इस क्वेश्चन की तरफ आएंगे। ऐसा नहीं करेंगे कि ये वाले कर रहे हैं और ये वाले हम छोड़ रहे हैं, गलत हो जाएगा। अब ये करने के बाद ये भी आएंगे, 2 ग्राम सैंपल कंटेनिंग सोडियम कार्बोनेट एंड सोडियम बाइकार्बोनेट ऑन हीटिंग टू 300 डिग्री सेल्सियस लूजेस 0.248 ग्राम्स ऑफ इट्स मास। व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ सोडियम कार्बोनेट इन द मिक्सचर। अब इस क्वेश्चन से कई लोग इतने अट्रैक्ट हो जाते हैं कि वो ये वाले क्वेश्चन को भी छोड़ देते हैं कि ये तो एम ही है, आता है मुझे, ये सही है। अब सही की कोई डेफिनेशन नहीं है, आई अग्री इट इज़ ए गुड क्वेश्चन, बट दिस क्वेश्चन डिजर्व्स माई अटेंशन ओनली आफ्टर आई हैव मास्टर्ड ऑल दिस टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस। सो इन ए पर्टिकुलर सीक्वेंस आई एम एनहेंसिंग द लेवल ऑफ माई सब्जेक्ट एंड आई डू नॉट वॉन्ट एनी स्टेज ड्यूरिंग माई सब्जेक्ट फॉर माई सब्जेक्ट वेयर आई एम नोइंग हाउ टू सॉल्व दिस क्वेश्चन बट आई एम डूइंग एरर्स इन
this particular question. So that is where I strongly recommend the concept of relevance and sequence. तो आप ये हमेशा चीजें याद रखेंगे. So इस sequence में चलते हुए हमारा ये भी question solve हो, ये भी solve हो, ये भी solve हो, तो उसके लिए क्या जरूरी है? Revision और retention. Revision ना करना पीछे वाली चीजें गायब हो जाएंगी, और retain करने के लिए revision का होना जरूरी है. कुछ भी ऐसा करना पड़े करना जरूरी है जिससे आपको रिटेंशन हो, अदरवाइज कोई भी क्वेश्चन अच्छा नहीं है, कोई भी क्वेश्चन बुरा नहीं है. इसके बाद देखिए, अब ये जो क्लासरूम से निकली हुई बातें हैं, जो मुझे चाहता हूं कि आप भी स्टूडेंट हैं तो अच्छी तरह से आपसे शेयर हो जाए. तो प्रेपरेशन, तैयारी जिसको कहते हैं, अब तैयारी के तीन अलग अलग लेवल्स होते हैं और वो तीनों ही लेवल साइमल्टेनियसली काम करते हैं. फर्स्ट लेवल इज प्रिपेयरिंग द टॉपिक. जो टॉपिक आप कर रहे हैं वो टॉपिक आपका नेचुरली प्रिपेयर हो रहा है. ने लेक्चर अटेंड किया, क्वेश्चन सॉल्व किए, उनको समझा, प्रैक्टिस की और सॉल्व किए, कुछ गलत हुए, कुछ सही हुए, आपने देखा क्या गलतियाँ हुई हैं, उनको कैसे ठीक करना है, और थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ लिया, थोड़ी और मेहनत कर ली, टेस्ट दे दिया, टेस्ट भी अच्छा हो गया, टॉपिक प्रिपेयर हो गया. टॉपिक प्रिपरेशन से देयर अकर्स प्रिपरेशन ऑफ द सब्जेक्ट. तो वो इस डायरेक्शन में होनी चाहिए टॉपिक की प्रिपरेशन, कि आपका सब्जेक्ट उससे स्ट्रांग हो, ना केवल उसका टेस्ट हो गया तो उसको भूल गए. जब आप सेकंड या थर्ड टॉपिक कर रहे हैं तो पहले का आपको कोई अता पता नहीं है, क्योंकि स्टूडेंट्स कई बार कहते हैं सर पता नहीं ऐसे लग रहा है कि मुझे पिछला कुछ याद नहीं है. दैट इज़ वेयर द प्रॉब्लम स्टार्ट्स, दैट यू आर नॉट प्रिपेयरिंग द सब्जेक्ट. ठीक है ना? तो अच्छी तरह से चीज़ों को इंटरलिंक होने के लिए टाइम देना होता है, चीज़ों को इंटरलिंक होने के लिए अपनी पूरी तरह से अटेंशन देनी होती है. एंड वंस यू आर प्रिपेयरिंग द सब्जेक्ट, यू आर प्रिपेयरिंग योर सेल्फ ऑल्सो. वो तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. अब देखो, एक से ज़्यादा सब्जेक्ट्स हैं आपके, दो सब्जेक्ट, तीन, चार, पाँच आप पढ़ रहे हैं, हर एक में आप अलग अलग टॉपिक्स पढ़ रहे हैं, हर एक में आप अलग अलग चैप्टर्स पढ़ रहे हैं, वो सब हो गया. लेकिन फिर ये सब सही करते करते अगर एग्ज़ाम के टाइम पे घबराहट होने लगी, या टेस्ट में मेरा क्या होगा इस तरह का सोचने लगे, या थोड़ा टेस्ट में या एग्ज़ाम में मिस्टेक्स होने लगी, तो इसका मतलब कोई ना कोई कमी ऐसा रह गई है जिसको हम अवॉइड कर सकते थे. सो प्रिपेयरिंग योर सेल्फ इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट. देखो लिखा है, सो प्रिपेयरिंग योर सेल्फ में कि आप टॉपिक प्रिपेयर कर रहे हैं, सब्जेक्ट प्रिपेयर कर रहे हैं, साथ में आप अपने आप को भी प्रिपेयर कर रहे हैं कि आप ये सब सीख रहे हैं जो आपके काम अच्छे तरीके से आएगा. तो देखो मैं पॉइंट्स लिख के लाया हूँ. मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज प्रिपेयरिंग योर सेल्फ में क्या है? रिटेंशन, कि जो आप कर रहे हैं वो इतने अच्छे से करें कि वो एक शॉर्ट टर्म मेमोरी में नहीं हो, वो एक ऐसे ही फटाफट से की हुई प्रैक्टिस नहीं हो, रिटेन्ड हो, पूरी इन्वॉल्वमेंट से करें. किसी चीज़ को 2 मिनट लगने, उसको 2.5 मिनट लगाएं. मैं ये नहीं कह रहा कैलकुलेशन स्लो करें, टॉपिक को एब्जॉर्ब करने के लिए कह रहा हूँ, थोड़ा और अच्छे तरीके से करें, कनेक्शंस डेवलप होने दें, पूरी एकाग्रता के साथ करें. चीज़ें एक दूसरे से इंटरलिंक होने में थोड़ा सा टाइम लेती हैं, नए नए तरह के कनेक्शंस हमारे माइंड में बनते हैं जिससे सब्जेक्ट और हमारा सब्जेक्ट के लिए जो इंटरेस्ट है वो दोनों ही स्ट्रांग होते हैं. रेडीनेस, जैसे कई बार अब ये देखो ऑनलाइन में कई बार ये जो आपसे सीनियर बैच के बच्चे हैं, तो मैं उनका वो एक वो ऑनलाइन अपलोड करता हूँ वीडियो असाइनमेंट, तो उसको एक तो पर्टिकुलर टाइम में 40 मिनट्स या 50 मिनट्स में सॉल्व करके दे हैव टू सेंड मी आंसर्स. तो काफ़ी लोग कर लेते हैं, काफ़ी लोग इसके बारे में एक्साइटेड रहते हैं, और उसके बाद मुझे बहुत लोग मैसेज करते हैं, शेयर करते हैं कि सर वो मज़ा आ गया करने में, कि एकदम जैसे आपने मैसेज दिया तो उसके बाद आपने वीडियो अपलोड कर दिया तो उसको एक क्वेश्चन बाय क्वेश्चन करते हुए, इट वाज सो मच फन, इट वाज सो मच गुड एंड सो मच सोर्स ऑफ एक्स्ट्रा नॉलेज. कि एक तरह से चेक हो गया हमारा कि हमें कहाँ पे अभी भी कभी कभी गलती हो जाती है, और बड़े सारे तो नए क्वेश्चन थे जो पता नहीं कैसे हमने कर लिए, तो उससे एक अलग से कॉन्फिडेंस भी आ गया कि हमारा चैप्टर तैयार है. तो ये तो हुई रेडीनेस. अब एकदम से थोड़ा सा उसको अवॉइड करने की तरफ जाना कि नहीं मेरा अभी प्रिपेयर नहीं है, मैं थोड़ा और पढ़ ले, तो मींस कि हम इससे बेटर कर सकते हैं. इसीलिए साथ में क्या आता है,
नो एग्जाम स्ट्रेस. अगर आप पहले से अपने आप को भी साथ साथ प्रिपेयर कर रहे हैं तो फिर वो कोई नहीं. तो चीज़ों को थोड़ा सा ब्रॉडर सेंस में देखना चाहिए, यही मेरा मतलब है. सो अपनी टॉपिक की तैयारी, सब्जेक्ट की तैयारी और बाद में अपनी तैयारी. और एक ये बेसिक रूल है जो क्लास में बताते हैं, 2 hours पर सब्जेक्ट पर डे एटलीस्ट. और ये जो 2 hours पर सब्जेक्ट हैं ये वीडियो देखने वाले मिला के नहीं है, ये क्लासरूम के अलावा जो आपकी सेल्फ स्टडी है उसके 2 hours हैं, ठीक है ना. वो जो क्लास पढ़ने के लिए आना और जाना और क्लास में टीचर की बात सुनना, उसके अलावा जो घर पे सेल्फ स्टडी है वो 2 hours है. अब तो वो क्लास में आना जाना फिलहाल तो नहीं है, वीडियो लेक्चर के थ्रू ही है. तो उसको माइनस करके जो बाकी टाइम बचेगा वो आपके 2 घंटे कम से कम होंगे. अच्छा, और कभी कभी क्या होता है, अब शुरू शुरू में थोड़ा सा वर्कलोड कम रहता है तो बच्चे घर पे क्या कह देते हैं कि वो तो सर ने जो कराया वो तो मेरा हो गया 15 मिनट में, ये तो कुछ खास कराया नहीं है. अब यहाँ से वो जो गड़बड़ है वो शुरू हो सकती है कभी कभी. ठीक है, आपका 15 मिनट में हो गया, इट मीन्स यू आर प्लस, यू आर ऑन एडवांटेज. तो आपको और करना चाहिए बाकी टाइम में, ना कि 15 मिनट में हो गया तो बाकी 1.5-2 घंटे आप कुछ कर ही नहीं रहे हैं. तो आप उन लोगों को आगे निकलने का मौका दे रहे जो बाकी 1.5-2 घंटे भी कुछ ना कुछ कर रहे हैं. बात थोड़ा सा समझने की है. अब एक और बात जो शेयर करनी जरूरी है आज, द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज टू हैव ए स्ट्रांग बेस इन द सब्जेक्ट विच इज परमानेंट. दो चीजें इकट्ठी आ गई, स्ट्रांग बेस और पक्का हमेशा के लिए रहने वाला. महीने 2 महीने वाला स्ट्रांग बेस नहीं चाहिए, क्योंकि स्ट्रांग बेस होगा तो देखो शुरू शुरू में मोर और लेस एक जैसा ही लगेगा. शुरू में जोश बहुत होता है, शुरू में नया सीखने का बहुत होता है. मैं चाहता हूँ ये सारा साल बना रहे, ये 1 साल के आगे बियॉन्ड नेक्स्ट ईयर के लिए भी बना रहे. और मैं चाहता हूँ ये आपके साथ आपकी स्टूडेंट लाइफ में हमेशा ही बना रहे, तभी सबसे अच्छे रिजल्ट आ सकते हैं. धीरे धीरे इंटरेस्ट लूज कर देना, नहीं नहीं वो नहीं करना हमें. और जो स्ट्रांग बेस है, देखो इट टेक्स सम टाइम टू बिल्ड, ये एकदम से नहीं हो जाएगा. 5, 7, 8, 10 दिन में थोड़े बहुत क्वेश्चन कर लिए, थोड़े अच्छे क्वेश्चन कर लिए, बाकियों से थोड़े ज़्यादा क्वेश्चन कर लिए, इट इज़ यू कांट से कि बट इट इज़ ए साइन ऑफ. इट मे बी वेरी गुड थिंग, इट मे देर मे बी बेटर थिंग्स हिडन, ठीक है ना. तो थोड़ा सा अपने को टाइम देना बिफोर यू स्टार्ट जजिंग थिंग्स कि आपने कितना कर लिया या कितना और ज्यादा करना जरूरी था. अब तो वो थोड़ा सा एब्स्ट्रैक्ट बात पे आ गई, तो देर इज नो सब्स्टिट्यूट टू हार्ड वर्क. हार्ड वर्क तो मेहनत है भाई, मेहनत तो फिर करनी पड़ेगी. मेहनत नहीं करेंगे तो बड़े लोग आपसे आगे निकल जाएंगे जो आपने कभी सोचा ही नहीं कि आपसे आगे निकल सकते हैं, बिकॉज देर इज हार्ड वर्क ऑन देयर साइड, ठीक है ना. देर इज नो शॉर्टकट टू सक्सेस. ये बातें ऐसे ही नहीं है, ये मैं इसलिए नहीं आपसे कर रहा हूँ कि ये अच्छा वाला सेंटेंस है, ये इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये सही बात है. क्योंकि हार्ड वर्क से क्या होता है, इट हेल्प्स अस टू मेंटेन प्रायोरिटीज इन ऑर्डर. आपको एक दिन में 10 चीज़ें करनी है, 10 के 10 आप नहीं कर पाएंगे. जिस ऑर्डर में आपने उनको रखा है, फर्स्ट थिंग टू डू, सेकंड थिंग टू डू, थर्ड थिंग टू डू, ऊपर वाली 3, 4, या 5 चीज़ें आप कर पाएंगे. सो इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आपने किसी चीज़ को प्रायोरिटी लिस्ट में कहाँ पर रखा. सो द हार्ड वर्क हेल्प्स अस टू मेंटेन प्रायोरिटीज इन ऑर्डर. मेरे ख्याल से आप में से काफ़ी लोग इस बात को समझ गए हैं. हार्ड वर्क हेल्प्स अस टू रिटेन. रिटेंशन का इशू रहेगा ही नहीं अगर आप हार्ड वर्किंग हैं. अगर आप शॉर्टकट्स ढूंढ रहे हैं उसमें से बचने की कोशिश कर रहे हैं और अपने आप को झूठा कन्विंस करने की कोशिश करें कि कर लिया, हो गया जी, आ गया मुझे, फिर तो पता नहीं. लेकिन आप अगर आप सिंसियरली रिपीटेडली काम कर रहे हैं देन रिटेंशन कहीं नहीं जाएगी. इट हेल्प्स अस टू अवॉइड द रिस्क फैक्टर. वही रिस्क फैक्टर जिनके बारे में पहले बात की कि वो सर लग रहा मुझे पिछला याद नहीं है, शायद मुझे भूल गया, आज मैंने वो 3 दिन पहले के लेक्चर में से क्वेश्चन ट्राई किए वो मेरे से हुए नहीं. तो ये सारे रिस्क फैक्टर होते हैं. अगर आप हार्डवर्क के प्रिंसिपल्स पे चल रहे हैं तो कोई रिस्क नहीं. एंड इट कीप्स द डिस्ट्रैक्शंस अवे. हार्डवर्क करेंगे तो आपको उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा, आपकी प्रायोरिटी पे आएगा, आपकी इंटेंशन जो है और अपने काम की तरफ होंगी, डिस्ट्रैक्शन कहाँ से आएगी. तो ये जो थोड़ा सा मैंने ऐड किया बाद में, जब भी वीडियो लेक्चर अपलोड हो तो क्या करना चाहिए. देखिए मेरा वीडियो लेक्चर तो ये YouTube पे आएगा और ये यहाँ पे रहेगा. आप इसको कल भी देख सकते हैं, परसों भी देख सकते हैं, 2 बार देख सकते हैं, 10 बार देख सकते हैं. लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि इसको टाल दें. टाल देंगे तो काम खराब हो जाएगा. आपके लिए जो वीडियो लेक्चर है वो एक प्रीमियर की तरह होना चाहिए कि जैसे ही आया वैसे ही देखना है.
वॉच द वीडियोस इमीडिएटली ट्वाइस. ये तो मैं अपने वीडियो में कहता भी रहूँगा कि कम से कम दो बार देखो. पहली बार में तो सिर्फ सुनो, महसूस करो उसमें क्या है, क्या टॉपिक है, कैसे लिंक है. दूसरी बार फिर से देखते हुए मेक नोट्स ऑन द सेकेंड प्ले. दूसरी बार जब प्ले करो तब उसमें से नोट्स बनाओ. नोट्स बनाओ और उसमें जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करो. प्रॉब्लम्स को जरूर सॉल्व करो इमीडिएटली और फिर टीचर के साथ शेयर करो. टीचर के साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है. आपका क्वेश्चन ठीक हुआ है जो वीडियो में पूछा गया है या आपका क्वेश्चन गलत हुआ है, इसके बेस पे स्टूडेंट्स को क्लासीफाई नहीं करते हैं. आप स्टूडेंट्स हैं, आप अच्छे स्टूडेंट्स हैं, आप सबसे एक जैसा प्यार है. आपका नहीं आया आप टीचर से मेरे से पूछो, आपका आ गया आप खुशी से मुझे बताओ, दिखाओ कि सर ये देखो ये मेरा आंसर सही आ गया है. आपको श्योर नहीं है तो मेरे से बात करो, पूछो कि सर क्या ये मेरा आंसर सही है. सही है तो अच्छी बात है, नहीं सही है तो आप प्लीज़ मुझे बता दें कि इसको कैसे करना था. और इन चीज़ों में ये जो मैंने पिछली लाइनें कही हैं इन चीज़ों में बहुत सा निचोड़ है. फिर आती है हमारी टीम. अब टीम में कौन कौन है, टीम केमिस्ट्री कह सकते हैं. स्टूडेंट हैं, पेरेंट्स हैं और टीचर हैं. और ये जो एरोज हैं ये क्या बताते हैं, कम्युनिकेशन इज मस्ट. अब टीचर आपके लिए नया है, टीचर स्टूडेंट में कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, टीचर पेरेंट्स में कम्युनिकेशन बहुत जेन्युइन और स्ट्रांग होना चाहिए, तभी अच्छी तरह से बात बनती है. लेकिन एक दूसरे से शेयर नहीं करेंगे, इंटरेक्टिव नहीं होंगे तो उसका क्या फ़ायदा है ना. पढ़ना पढ़ाना तो है अपनी जगह पे, लेकिन एक दूसरे के साथ चीज़ों को शेयर करना बहुत ज़रूरी है. एंड इन माई वर्ड्स आई वुड लाइक टू नो यू, आई वुड लाइक टू नो वट यू डू रिगार्डिंग माई सब्जेक्ट एंड ऑल्सो आई वुड लाइक टू नो वट यू वॉन्ट टू डू. नाउ इट इज़ अप टू यू हाउ मच यू टेक द इनिशिएटिव टू कम्युनिकेट विद मी, है ना. मैं तो करूँगा. सो फाइनली हेयर वी गो, इट इज़ माई एफर्ट, देन इट इज़ योर एफर्ट, एड अप, देन इट इज आवर एफर्ट. ठीक है ना, तो मिलके ही काम चलेगा. तो ये कुछ छोटी छोटी बातें थी. बातें तो और भी हैं, उनका तो कोई एंड नहीं, लेकिन अब वीडियो कितना लंबा बना लेंगे, है ना. और वैसे ही जब नेक्स्ट वीडियो से रेगुलर टॉपिक पढ़ना शुरू करेंगे तो फिर थोड़े थोड़े दिन के बाद मेरा मोटिवेशनल वीडियो आता रहता है, क्योंकि मेरी मुझे खुद ज़रूरत महसूस होती है अपने स्टूडेंट से रेगुलरली बात करने की. इंडिविजुअली तो जो बाकी व्हाट्सएप वगैरह पे कम्युनिकेशन रहेगा ही, अपनी जगह पे फ़ोन पे बात होगी वो भी रहेगी, लेकिन ये यूट्यूब वीडियो के थ्रू भी मैं आपके साथ रेगुलरली टच में रहूँगा. और मुझे अच्छा लगेगा अगर रेसिप्रोकेशन इससे ज़्यादा बनी हो. तो अब आप क्या करो, अब आप इस वीडियो को एक बार दोबारा देखो, छोटे छोटे पॉइंट्स देखो इसमें से जो आपके काम के हैं. मैंने तो जो बातें कही हैं ये सारी की सारी बातें मेरे क्लासरूम से निकली हुई हैं, इसमें कुछ भी मेरा अपना बनाया हुआ नहीं है. अपने पिछले स्टूडेंट्स के साथ जो एक्सपीरियंसेस शेयर किए हैं या जो टाइम टू टाइम क्लास में कंक्लूजन्स निकाले गए, ये सब उसके बारे में. अब पिछले स्टूडेंट उसमें से कई बच्चों को आप जानते होंगे, कईयों को नहीं जानते होंगे, चलो वो एक सेपरेट बात है, लेकिन इट गोज़ बाय माई एक्सपीरियंस. तो आप इसको एक बार दोबारा देखो और फिर शांत मन से कभी आराम से छोटी छोटी बातें आप कुछ कहना चाहते हैं तो, जैसे मैंने कहा कि आई एम नॉट द ओनली वन स्पीकिंग, यू कैन ऑल्सो स्पीक. नाउ इट इज़ योर टर्न टू स्पीक. आई वॉन्ट टू नो वट यू वॉन्ट टू से. बस जी,